सर बारिश कर दूं? हाँ हाँ करो। ठीक है। स्कूल में गेम्स का पीरियड है, बारिश कर दो। हाँ सर बारिश कर दूं? सीधा बारिश मत करना, पहले जोर से हवा चलाओ, लोगों पे मिट्टी उड़ाओ, छत से उनके कपड़े उड़ाओ। ठीक है। अभी बिजली वालों ने भी लाइट काट दी होगी, तो सारे लोग घर में बैठे होंगे, बारिश कर दो। मस्त प्लान है सर। किसी गरीब की बेटी की शादी हो रही है। तो बारिश कर दूं? नहीं नहीं, पहले इनको टेंट लगाने दो। लग गया टेंट, बारिश कर दो। ठीक है। किसी सड़क पे ट्रैफिक जाम हो गया है, बारिश कर दो। हाँ और इतनी बारिश करो कि गाड़ियां तैरती हुई नजर आएं। हाँ मामा भांजा साथ में बैठे हैं, बिजली छोड़ दो। ठीक है।